अस्सलाम वालेकुम, सबका क्या हाल है? सब ठीक है, मज़े में जी, टिप टॉप हैं जी। आका भाई आपकी खिदमत में हाजिर है आज नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो जनाब है जी, गाड़ी का डैशबोर्ड अगर क्रैक है, अगर ख़राब है, उस पर स्क्रैच वगैरह है तो उसको कैसे रिपेयर किया जाता है, उसका पूरा प्रोसेस इंशाल्लाह आज आपसे शेयर करते हैं। तो गाड़ी का डैशबोर्ड सम टाइम आता है तो वो क्रैक्ड होता है ऊपर से, तो इंशाल्लाह आज शेयर करेंगे आपसे वो कैसे ठीक होता है, रिपेयर कैसे होता है, तो इंशाल्लाह आज आपसे शेयर करते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो बाइक की वीडियो को जाने से पहले अगेन रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। ये जनाब इसका पुराना डैशबोर्ड है जो अभी उतारा जा रहा है। अगर आपको नज़र आ रहा है तो ये स्क्रैच वगैरह आपको नज़र आ रहे हैं। ऐसे ही स्क्रैच ऑलमोस्ट डैशबोर्ड पर पूरे आगे हैं। तो चलो ये सारा उतारा जाएगा तो इसको दोबारा नया वाला इंशाल्लाह इसके ऊपर जो इंटीरियर है वो चढ़ाया जाएगा। इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। अब ये पूरा खोला जा रहा है। मोस्टली गाड़ियाँ आती हैं जनाब बहुत नीट एंड क्लीन, लेकिन इनमें कुछ ऐसी गाड़ियाँ, एक या दो तीन किस्म की गाड़ियाँ जिनके अक्सर कॉर्नर से, साइड से या सेंटर से थोड़े थोड़े स्क्रैच गाड़ी पे डैशबोर्ड में आते हैं। तो आप ऐसे भी सेल कर सकते हैं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है, तो इतने वाजिया नहीं होते, लेकिन मोस्टली बंदे जो हैं वो इनको लाइक करते हैं रिपेयर करना, ताकि अच्छी चीज़ ज़्यादा शाइन और ज़्यादा इसमें जो है ना अच्छी चीज़ लुक आ जाए। तो मोस्टली ये तो वो तो बात वही है, अगर पुरानी चीज़ पुरानी अगर नई उस पर आ जाएगी, रिपेयर हो गए तो उसकी लुक अपनी होगी अच्छी। तो माशाल्लाह अभी उतार वो लेके चले गए हैं। तो डैशबोर्ड अभी इंशाल्लाह रिपेयर हो जाएगा आज 2-3 घंटे में। तो जनाब ये डैशबोर्ड पीछे आ गया, तो इसके ऊपर से इसका जो पुराना था वो सारा उतार दिया गया है और इसको क्लीन किया जा रहा है प्रॉपर कॉर्नर से। ये चीज़ थी, हम देख सकते हैं, ये चीज़ पुरानी उतारते हैं। एक्चुअली गर्मी से वहाँ धूप में खड़े रह के जनाब ये थोड़ा इस तरह हो जाता है मेल्ट किस्म का, तो ये आराम से उतार सकते हैं आप। जैसा कि ये आप देखें, अभी मैं उतारूँगा, ये जनाब उतर रहा सारा। ये जनाब इसी तरह से ये सारा जनाब इसको अभी रेगमार से थोड़ा थोड़ा ऊपर से साफ़ करते हैं स्लो। जो इसको जो जगह होती है ऊपर नीचे यहाँ थोड़ी सी होते हैं होल वगैरह, उनको बराबर करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं सारी चीज़ बराबर हो चुकी है। ये जनाब अभी इसका माप वगैरह नाप कर इसका लेंगे कितना काटना है। सेम उसी तरह का जो इसका है, हम देख सकते हैं क्वालिटी।
अभी ग्लू लगाना स्टार्ट किया जनाब। हाफ पे लगे हैं। इसे भी ड्राई करने के लिए 2 से 3 मिनट छोड़ दिया जाएगा। इसको ड्राई करने के लिए थोड़ा रखा है, जैसा आपको बोला अभी ड्राई हो रहा है जनाब। जब ड्राई हो जाएगा तो फिर इंशाल्लाह इसको इसके साथ जोड़ेंगे, फिर इंशाल्लाह वो भी आपसे शेयर करते हैं। ये अभी ड्राई होने के लिए आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करूँगा आपको ये भी वीडियो अच्छी लगेगी, इंफॉर्मेटिव वीडियो है इंशाल्लाह। ये गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक देखा करें, और अगर आपको अच्छी लगी हो और भाई के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें और शेयर करना ना भूलिएगा। ड्राई हो चुका है तो अभी इसको जोड़ा जाएगा इंशाल्लाह। कायदा खींच के इसको, इसमें लचक नहीं रहनी चाहिए, टाइट करके।
हाफ साइड हो चुकी है, तो अभी दूसरी तरफ से हाफ साइड वो तैयार की जाएगी ग्लू वगैरह लगा के। जी जनाब, अभी डैशबोर्ड रेडी हो गया, तैयार हो गया, तो अभी लगाया जा रहा है गाड़ी में। तो इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं कि लग रहा है गाड़ी में, आपको भी थोड़ा थोड़ा दिखाते हैं जनाब। माशाल्लाह फिनिशिंग आप देख सकते हैं ऊपर से, फिनिशिंग माशाल्लाह हो गई। जी जनाब, अभी वीडियो का एंड करने का टाइम आ चुका है, तो इसी पे वीडियो को एंड करते हैं। पहले तो आपको गाड़ी रेडी हो चुकी है, इसका शाइन वगैरह और इसका जो लगा है डैशबोर्ड पे कवर, उसका काम आपको दिखाते हैं। इसके बाद फिर इंशाल्लाह आपसे इजाज़त लेंगे। ये जनाब, ये काम हुआ है। जैसे कि आपको पता था, पहले आपको दिखाया गया स्टार्टिंग में, यहाँ पे स्क्रैच, यहाँ पे कुछ स्क्रैच थे, तो काफ़ी जगह से स्क्रैचेस थे। तो मोस्टली यहाँ पे पूरा स्क्रैच आता है, काफ़ी लाइन आती है, यहाँ से एंड तक जाती है। कॉर्नर इसके जो होते हैं ना स्टार्टिंग पे, यहाँ से ज़्यादातर ख़राब होता है ज़्यादा। तो ये आप देख सकते हैं अभी। तो जी, ये थी आज की वीडियो, आज का व्लॉग, आज का जो मैंने काम आपसे शेयर करना था ये था। उम्मीद करूंगा आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो भाई की वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और कमेंट में लाजमी लिखें आपको कैसा लगा। और जिन भाइयों ने मुझे यूट्यूब फैमिली ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ काइंडली उनसे रिक्वेस्ट है कि भाई के चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन का बटन लाजमी दबाएं, ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाया करे। इसी तरह की इंशाल्लाह मैं फ्यूचर में भी जो है वीडियो जो बहुत ही मालूमात जिनके बारे में आपको मिल सकती है, तो इंशाल्लाह मैं लेके आऊँगा। तो वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं आपको अगले व्लॉग में। इंशाल्लाह खुदा हाफिज़।